Dame un grr. ¿Un qué? Un grr. ¿Un qué? ¿Un qué? Un grr. ¿Un qué? Un grr. ¿Un qué? Un grr. Un grr. Un grr. Un grr. Un grr. बदमाशी शुरू की है मैंने। पहला बंदे ही नहीं मिल रहा टपकाने के लिए। इलाके में नाम बनाने के लिए 2-4 को तो ज़ाया करना ही पड़ेगा। ये जो जल्लाद की तरह कैमरामैन मेरे इर्द गिर्द घूमता रहता है ना, मुझे लगता है सबसे पहला इसी का काम तो पहले भी वहाँ होते ले चुके हैं। अब मुख्तदर हल्कों में मुख्तदर लोगों ने उनको एक कायल कर दिया है कि यही निज़ाम चलना है, इसी निज़ाम को चलाना है, तो आप इसी में शामिल होते हैं। हत्ता कि ये बातें भी हो रही हैं इस्लामाबाद से कि शायद अब इलेक्शन भी ना हो और दूर भाई अक्सरियत जब मिल रही है और उसने कहा कि वो साथ में आएगा। अरे वाह, चलो बरस काका को फोन लगाइए ना। क्यों? मैं नहीं काका को फोन लगाऊंगा। अरे आप तो ऐसे डर रहे हो जैसे किसी ने आपको पनिशमेंट दी हो। अरे माधवी, काका को फोन करना मतलब पनिशमेंट को आमंत्रण देने जैसा ही है। बाजी जिसको आने दे, हम सब मिलकर साथ में जाएंगे। हाँ लेकिन जेठालाल, तुम्हें टाइम मिलेगा आने के लिए? अरे भाई बूढ़े कैसे बात कर रहे हैं? तेरे लिए दुकान बंद करके आ जाऊंगा बस। टेंशन मत ले, काका का काम तमाम हो जाएगा। कहते? क्या मतलब? काका का तमाम काम हो जाएगा। हाँ हाँ, वो ठीक है ठीक है। जम्बू चोको बुम्बी, ये मेरी चोको बुम्बी। उई लगी, उई लगी, उई लगी, उई लगी, उई लगी। चाहिए हो गया, अभी चाहिए होगा मेरा बोंगा। It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this track, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance, I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop. It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this track, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance, I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop.
नहीं आती शर्म, जम्मू तुझे नहीं आती शर्म, तुम्हें नहीं आती, तुम्हें नहीं आती शर्म, तुम्हें नहीं आती, तुम्हें नहीं आती, तुम्हें जरा सी भी शर्म नहीं आती, तुम्हें जरा सी भी शर्म नहीं आती, जरा सी भी शर्म, जरा सी भी शर्म नहीं आती, जरा सी भी शर्म नहीं आती। देखो यार, ये सब के अंदर तो बहुत ज़्यादा महंगी महंगी बातें लिखी हुई है, तो समझ नहीं आया कि कोई फाइनल में पकड़ी है तो कौन एक्स्ट्रा डराने के लिए मुझे एक और आपको मिल चुकी है। और अब मैं ऐसी जगह पर जहाँ पे दो खिड़कियाँ हैं, उस तरफ इस तरफ तो चेयर दिख रही है, तो उस तरफ मुझे बहुत बड़ी पेंटिंग दिख रही है। क्या है यार ये सब? They are so weird writing all the word, but it's blocked. I wish I had done that. तो मतलब जिसने लिखा उसको तो कैसे चलेगा? उनको ना बुलाने का दोष आप पे लगेगा। गोया मैं सुपरस्टार शाहरुख खान से पहली बार फोन पे बात करने वाला हूँ। थोड़ी देर पहले के मैंने फोन करके मेंटेनेंस का चेक मांगता हूँ। नमस्ते तो आएगा बेटा। इधर का मुझे उसकी स्मेल आ रही है। बदू बैठे बैठे अचानक ये क्या हो गया, मेरे सीने से दिल ला। डबल मैं तो सिंगल हूँ। गुड न्यूज़, मैं भी सिंगल हूँ। चलो फिर दोनों मिंगल हो जाते हैं। उसके बाद छोटे छोटे जिंगल करेंगे। वैसे आपको काम क्या है? सर मुझे रिपोर्ट लिखवानी है। किसको लिखवानी? तुमको या इसको? मुझे लिखवानी है। मेरी किस्मत जगाने को खुदा का नाम काफी है, मेरी किस्मत जगाने को खुदा का नाम काफी है, हजारों गम मिटाने को खुदा का नाम काफी। आप तो पुलिस को बुलाए। ये तो सरदार जी हैं। देखो, आई लव सरदार जी। मुझे सरदार जी का डर नहीं है। सरदार الله حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله